हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ ज्योति और वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अबाउट नायका अनबॉक्सिंग और हाउ आई गॉट माय डिफेक्टेड प्रोडक्ट। उसके अलावा मैंने उसे कैसे एक्सचेंज किया, ये टोटल एक्सपीरियंस मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। ये वीडियो जो होगा ये थोड़ा चैटी वीडियो होगा। पहले स्टार्ट करती हूँ अबाउट कि नायका में जब सेल चल रहा था अबाउट रक्षाबंधन, इवन नाउ ऑल्सो दे हैव सेल, तो मैंने कुछ प्रोडक्ट्स ऑनलाइन ऑर्डर किए। जैसे ये था वो एक्टिवेटेड चारकोल, ये मैंने ऑर्डर किया बिकॉज मेरे हस्बैंड को ये चाहिए था, सो ही हैड आस्क्ड मी टू ऑर्डर फॉर हिम। एंड द सेकेंड प्रोडक्ट वाज दिस नेल पॉलिश। दिस नेल पॉलिश इज़ ऑसम। दिस इज़ इन ब्लैक सीसम और बहुत ही प्रिटी है दिस नेल पॉलिश। और अब मुझे ना एक्चुअल प्रॉपर ब्लैक नहीं मिल रहा था, तो आई फाउंड दिस लाइक वेरी इंटरेस्टिंग कलर, सो मैंने ये वाला नेल पॉलिश ऑर्डर किया एंड ये नायका का ही नेल पॉलिश है। देन द थर्ड वन ये है निका, ये है NK ऑटो आईलाइनर, ये वाला मैंने ऑर्डर किया। दिस वन, आई होप आप देख पाओ इसे। दिस वन, सो सेल में मुझे ये काफ़ी रीज़नेबल कॉस्ट में मिला। सबसे पहले मैं बात करती हूँ इसकी, ये एक्टिवेटेड चारकोल, इसका कॉस्ट है 350 रुपीज़, बट ये आफ्टर डिस्काउंट मुझे 245 में पड़ा। और उसके बाद में मुझे नायका नेल पॉलिश दिस आई गॉट फॉर लाइक 200 रुपीज़। एंड दिस काजल का के ऑटो आईलाइनर, ये ब्लैक कलर में है, ये मुझे मिला ₹179। सो ये मुझे आफ्टर लाइक GST एंड ऑल दैट, ये सब जोड़कर उसका मुझे टोटल कॉस्ट आया 617 रुपीज़ 57 पैसे। और जैसे नायका की पॉलिसी है, अगर हम 500 रुपीज़ तक का परचेस करते हैं या उसके आगे का परचेस करते हैं, लाइक 500 रुपीज़ उनका मिनिमम परचेसिंग है, अगर शिपिंग फ्री मिलती है। सो मुझे यहाँ पे कोई शिपमेंट का पैसा पे करना नहीं पड़ा। लाइक जो भी था अमाउंट वही मैंने पे किया इंक्लूडिंग टैक्स। सो जैसे उन्होंने बताया था विद इन लाइक 2 बिजनेस वर्किंग डेज़ में मुझे ये डिलीवर्ड हो गया प्रोडक्ट। नाउ लेट मी टेल यू अबाउट माई एक्सपीरियंस कि कैसे मुझे डिफेक्टेड प्रोडक्ट मिला। तो मैंने ये बॉक्स था नायका वाला, ये मैंने ओपन किया और उसके बाद मैंने ये वाला प्रोडक्ट ओपन किया, फिर ये वाला प्रोडक्ट ओपन किया, देन मैंने ये वाला प्रोडक्ट ओपन किया जो कि है ऑटो आईलाइनर। सो ओपन करने के लिए अच्छे से बबल रैप था प्लास्टिक में, इवन ऑल द प्रोडक्ट्स वाज बबल रैप, वेरी नाइसली रैप। पर ये जैसे मैंने ऐसे ओपन किया, सो इसमें से काजल का टुकड़ा नीचे ज़मीन पर गिर गया। सो आई वाज लाइक शॉक्ड कि अभी मैंने ऑर्डर किया है और मुझे डिफेक्टेड प्रोडक्ट मिला है। सो व्हाट शुड आई डू? शुड आई कॉल द कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव और शुड आई लेट इट बी के जाने दो? सो आई थॉट लाइक चलो एक बार कॉल करती हूँ और उनको बता देती हूँ कि व्हाट प्रोडक्ट आई गॉट एंड कैसे मिला है। सो जैसे लाइक वो मैंने ओपन किया, विद इन 5-10 मिनट्स में मैंने उनके कस्टमर सर्विस जो डिपार्टमेंट है या वो कस्टमर सर्विस में मैंने कॉल किया। तो विद इन लाइक 3-4 रिंग्स में उनके एग्जीक्यूटिव ने फ़ोन उठाया एंड आई टोल्ड देम अबाउट माई प्रॉब्लम कि मैंने ये काजल ऑर्डर किया, जैसे ओपन किया मुझे टूटा हुआ प्रोडक्ट मिला। सो उनके एग्जीक्यूटिव ने मुझे गाइड किया कि जो भी मेरे पास जो डिफेक्टेड प्रोडक्ट है उसके इमेजेस लूँ और उनके आई पर मैं उसे सेंड करूँ। जो ईमेल आईडी है उनका है support@nyka.com। तो यहाँ पर मैंने उसे सेंड किया विथ इमेजेस के साथ। उसके बाद में मुझे एक ईमेल आता है कि लाइक कि मेरा कुछ ट्रांजैक्शन मुझे उनको मिल नहीं रहा है ऑल दैट। तो फिर से मैंने उनको मेरे जो डिटेल्स थे, लाइक मेरा ऑर्डर आईडी था या फिर मेरा ईमेल आईडी, उसके अलावा मेरा घर का एड्रेस, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, ये मैंने उनको ईमेल के थ्रू वापस उन्हें भेजा। तब उन्होंने उसे ट्रेस किया और मुझे बताया कि ऐसा हो जाता है कि कभी कभी ट्रांसपोर्ट में अच्छे से रैप होने के बाद भी कभी कभी डिफेक्ट हो जाता है प्रोडक्ट्स में। तो उन्होंने अपोलोजाइज़ किया और उसके अलावा मेरे सामने उन्होंने 3 ऑप्शंस रखे कि मैं कैसे ये जो प्रोडक्ट है, डिफेक्टेड प्रोडक्ट है, उसे मैं कैसे एक्सचेंज कर सकती हूँ या फिर रिफ़ंड ले सकती हूँ, या जैसे मैं आपको पढ़ के बताती हूँ उन्होंने मुझे क्या ऑप्शंस दिए थे। पहला था, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है सो दैट आई कैन एक्सप्लेन यू प्रॉपरली, कि मुझे 3 ऑप्शंस दिए थे। तो रिप्लेस द प्रोडक्ट विथ न्यू प्रोडक्ट, यानी कि जो ये प्रोडक्ट जो है मैं इसे रिप्लेस कर सकती हूँ विथ न्यू प्रोडक्ट, बट अंडर कंडीशन था कि सब्जेक्ट टू बी अवेलेबिलिटी, यानी कि जो मुझे चाहिए वो प्रोडक्ट वहाँ पे होनी चाहिए उस हिसाब से। या फिर फॉर एग्जांपल ये मैंने एक्सचेंज किया और ये ही मुझे चाहिए, तो वो उन्होंने बोला अगर ये है तो ही मिलेगा आपको,
ये प्रोडक्ट अगर अवेलेबल है, फॉर दिस काजल अगर अवेलेबल है तो मिलेगा। देन सेकेंड वाला है कि उन्होंने कहा कि रिफ़ंड भी मिलेगा जितना अमाउंट का आपका प्रोडक्ट था। फॉर एग्जांपल ये मेरा 179 रुपीज़ का था तो मुझे 179 रुपीज़ का वो रिफ़ंड दे देंगे। और थर्ड था कि मैं इसी अमाउंट का मैं कूपन ले सकती हूँ और उसे मैं अपने जो नेक्स्ट परचेस होगा तो उसमें मैं उसे रिडीम कर सकती हूँ। सो फिर मैंने उनकी कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव को कॉल किया, कस्टमर सर्विस डिपार्टमेंट में, और मैंने उनको बताया कि लाइक मुझे ऐसे डिफेक्टेड प्रोडक्ट मिला है और उसके बाद में आपकी तरफ से मुझे ईमेल भी मिला है जहाँ पर मुझे ये 3 कंडीशंस बताए। तो वो मैडम ने मुझे बताया, वो एग्जीक्यूटिव ने, कि मैं आपको कूपन देती हूँ जो कि होगा 200 रुपीज़। सो आई सेड कि गुड ऑप्शन कि मुझे 200 रुपीज़ का कूपन मिल रहा है और जिसकी वैलिडिटी होगी अराउंड यानी कि 31 दिसंबर 2017 तक। फिर उन्होंने मुझे बोला कि आप थोड़ा रुकिए, मैं मेरे एग्जीक्यूटिव से बात करती हूँ एंड आई विल जस्ट गेट बैक टू यू। तो उन्होंने मेरा फ़ोन होल्ड पे रखा एंड लाइक विदिन 2 और 3 मिनट के बाद वो वापस आई लाइन पर और उन्होंने मुझे बताया कि वो एक्सट्रीमली सॉरी है अबाउट जो भी उनके डिफेक्टेड प्रोडक्ट मिले हैं एंड शी इज़ रेडी टू पे मी 250 रुपीज़ का कूपन, और जो मैं उसे रिडीम कर सकती हूँ मेरे नेक्स्ट परचेस में। जब तक हमारा कॉन्वर्सेशन चल रहा था ऑन फ़ोन, मुझे तुरंत ईमेल आता है और उस ईमेल में 250 रुपीज़ का कूपन जो है मेरे अकाउंट में मेरे ईमेल में है, जिसका मुझे सिर्फ नंबर डालना है नेक्स्ट परचेस में तो मुझे उतना डिस्काउंट मिलेगा। फॉर एग्जांपल अगर मैंने कुछ 1000 रुपीज़ का कोई परचेस किया है और वो कूपन कोड में अगर एंटर करती तो मुझे 250 रुपीज़ का डिस्काउंट मिलता है, यानी कि मुझे जो प्रोडक्ट कॉस्ट होगा अराउंड 750 रुपीज़ का। सो माई मेन मोटिव फॉर मेकिंग दिस वीडियो इज़ लाइक कि हम कभी कभी पैनिक हो जाते हैं कि हमारे पास डिफेक्टेड प्रोडक्ट आता है, वी जस्ट लाइक हम बोलते हैं कि यार इनके यहाँ से वेबसाइट से ऐसे प्रोडक्ट मिला है, वैसे प्रोडक्ट मिला है। रादर देन सेइंग दैट व्हाट वी कैन डू इज़ कि हम उनके कस्टमर केयर में कॉल करें, उनसे कोऑर्डिनेट करें। दिस पीपल आर देयर टू हेल्प अस। ये हमें हेल्प करेंगे, हमारे जो ग्रीवियंसेस है, हमारे जो प्रॉब्लम्स है वो सॉर्ट आउट करेंगे। लेट मी टेल यू वन मोर थिंग कि ये जो वीडियो है ये मेरा स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद के पैसों से ख़रीदा है। सो माई मेन मोटिव वॉज टू मेक पीपल के अगर आपके पास कोई डिफेक्टेड प्रोडक्ट्स आता है या आपके पास कोई भी ग्रीवियंसेस है, आपकी कोई प्रॉब्लम्स है, जस्ट कॉन्टैक्ट ऑन द कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव को डिपार्टमेंट में। दे आर देयर टू हेल्प अस विद इन लाइक वो लोग एक कॉल अवे हैं और वो हमें हेल्प करते हैं। और नायका में जो सेल चल रहा है उसका मैंने छोटा सा क्लिप भी दिया है तो आप उसे चेक कर लीजिए। यहाँ पर हेयर स्टाइलिंग प्रोडक्ट्स और ग्रूमिंग पर 40% अप टू 40% का डिस्काउंट चल रहा है, जस्ट चेक इट आउट। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा है तो आप प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और नीचे कमेंट में आप बताइए कि आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा है। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ मैं आपको एक नए वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।